गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक टू माय चैनल टू स्टेट्स। आज है थर्ड डे ब्लॉग का। सबको जय श्री राम, जय गुरु जी। बेसिकली आज सोचा कुछ शेयर किया जाए आप लोगों से, कुछ टिप्स, कुछ रेमेडीज़। एक्चुअली कुछ ठंड ज़्यादा बढ़ गई थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ कुछ टिप्स एंड रेमेडीज शेयर करूं बच्चों को लेकर के, क्योंकि इस मौसम में बच्चों को सबसे ज़्यादा कोल्ड एंड कफ रहता है। जो मैं डेली बेसिस में यूज़ करती हूँ या नायरा के बॉर्न होने से अब तक जो मैं रेमेडीज़, जो टिप्स मैं यूज़ करती आई हूँ, सोचा मैं भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। होपफुली वो आपके काम आएगी और बच्चों को रिलीफ मिलेगा इससे। ठीक है। फर्स्ट टिप जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, जो मैं यूज़ करती हूँ नायरा के लिए जब नायरा को कोल्ड एंड कफ रहता है, वो है शहद में अदरक। लाइक बच्चे जो है दवाई नहीं लेते हैं क्योंकि वो उसका कड़वापन होता है, तो बच्चे नहीं ले पाते हैं। उनको रिलीफ के लिए कुछ तो चाहिए ही, तो कुछ हम होम रेमेडीज़ के थ्रू भी उनको देते हैं। तो उसमें से फर्स्ट आता है शहद। शहद का फर्स्ट रीज़न तो ये है कि वो मीठा होता है, तो बच्चों को लेने में होती है, उसमें आसानी होती है उसको लेने में। ठीक है। उसमें आपको क्या करना है कि फर्स्टली आपको एक स्पून में हाफ टी स्पून और 1 टीस्पून, जैसे कंफर्टेबल लगे। यूजुअली जो है ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो आप उन्हें हाफ टी स्पून में दे सकते हो। थोड़े से बड़े बच्चे हैं, मतलब 1 साल से ऊपर तक के जो बच्चे, उन्हें आप 1 चम्मच दे सकते हो। और 0 to 1 years तक के जो भी बच्चे, उनको आप हाफ टी स्पून में ये दे सकते हैं। एक स्पून में आप शहद ले लीजिए और उसके अंदर अदरक का जो जूस होता है उसके 2 से 3, मैक्सिमम इतना ही आप दे सकते हैं छोटे बच्चों में। तो आप वो ड्रॉप्स उसके अंदर मिक्स कर लीजिए और बच्चों को आप जीभ पे चटा दीजिए। तो वो इजी होता है क्योंकि बच्चों को वो मीठा लगता है, तो बच्चे उसे इजीली ले पाते हैं और उनको काफ़ी रिलीफ मिलता है कफ में। जैसे चेस्ट कंजेशन हो गई, कोल्ड हो गया, खांसी हो गई। यूजुअली बच्चों को ये बहुत ज़्यादा रहता है ठंड के टाइम पे। तो ये आप दे सकते हैं बच्चों को, क्योंकि मैं भी नायरा को अभी तक देती आई हूँ। जैसे उसको कोल्ड एंड कफ अगर होता है तो मैं उस चीज़ को उसको ज़रूर देती हूँ मैं उसको। एंड सेकेंड चीज़ अगर आप कर सकते हो तो आप सरसों का तेल ले लीजिए। सरसों का तेल को आप किसी भी छोटे से पैन में, जिसमें जैसे आप कड़छी ले सकते हो, कुछ भी आप ले सकते हैं जिसमें आप छौंका लगाते हैं, जिसमें आप तड़का लगाते हैं, वो आप ले सकते हैं। ठीक है। उसमें आप थोड़ा सा सरसों का तेल लीजिए, उसके अंदर आप 5 से 6 लहसुन, लहसुन जो होता है उसकी सिंगल सिंगल जो तुरी होती है, जिसको आप सिंगल आप निकालते हैं, अब वो लीजिए और उसको आप गरम कीजिए। पहले आप तेल गरम कीजिए, उसके अंदर वो जो लहसुन आपने निकाला है उसका जो छिलका होगा उसे आप पहले निकाल लीजिएगा, या आप छिलके साथ भी लोग डाल सकते हैं, हम लोग डाल लेते हैं कभी कभी। ठीक है, तो वो डाल लीजिए। और जैसे ही वो गर्म हो, उसके अंदर थोड़ा सा कलर चेंजिंग आ जाए, हल्का ब्राउन हो जाए, जो आपका लहसुन है और साथ में तेल है वो गर्म हो जाए, तो आप उसको किसी भी कटोरी में निकाल लीजिए, या जो भी आपके पास बॉल अवेलेबल है उसमें आप उसको निकाल लीजिए। हल्का सा गुनगुना, हल्का सा वार्म जब हो, तब आप उसे बच्चे की छाती पे रब कर सकते हैं। उसकी जो पीठ है, बैक है, उस पर आप रब कर सकते हैं। बच्चे के पाँव का जो तलवा होता है उस पर आप रब कर सकते हैं। रब करके आप उस पर सॉक्स पहना दीजिए बच्चे को। तो जो भी ठंड लगने का रहता है कि बच्चे को ठंड ना लग जाए, तो इसलिए फटाफट से हम लोग जो है पाँव पे तेल लगा करके, हल्का हल्का वार्म तेल लगा करके साथ साथ आप उस पर सॉक्स पहना दीजिए। ठीक है। और ज़्यादातर कोशिश ये कीजिए कि जब आप ये लगाएं तो बच्चा सो जाए, क्योंकि अगर वो सो जाएगा तो उसको ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। थर्ड रेमेडी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है जायफल। ठीक है। जायफल को आप ले सकते हैं। जायफल को आप सबसे पहले सरसों के तेल में डिप कर लीजिए, नॉर्मली हल्का सा डिप कर सकते हैं। और अगर सरसों का तेल अगर अवेलेबल नहीं है तो हल्का सा पानी में डिप कर लीजिए। ठीक है। डिप करके अगर आपके पास सिलबट्टा है, ठीक है, सिलबट्टे के ऊपर उसको आप रब कर लीजिए। ठीक है। रब करने के बाद जो भी उसका जो लिक्विड आता है उसे आप स्पून में ले करके बच्चे को आप टंग पे चटा सकते हैं। ठीक है।
दिन में 1 से 2 बार, ज़्यादा नहीं 1 से 2 बार, क्योंकि जायफल बहुत ज़्यादा गर्म होता है। और चाहे तो जो उसका लिक्विड निकला है तो उसको आप हल्का सा सरसों के तेल में डाल करके वो भी आप बच्चे की छाती पे, बैक पे, पैर के तलवे पे रब कर सकते हैं और साथ में सॉक्स पहना सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ें भी आप कर सकते हैं। बाकी आप चाहें तो बच्चे को आप स्टीम भी करवा सकते हैं। जैसे अगर आपका बच्चा इजीली स्टीम अगर ले पाता है तो थोड़ा सा उसको स्टीमर से दूर रख करके, बस ताकि उसको भाप आए, ताकि उसको उसकी वो स्टीम आए, ताकि उसकी जो नाक बंद है वो खुल सके और वो आराम से ब्रीथ कर सके। तो उतना दूरी पे आप उसे स्टीम भी करवा सकते हैं। ठीक है, तो जो भी रेमेडीज़, जो भी टिप्स मैंने आपको शेयर किए, ये भी आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, आप इसे 1 से 2 दिन, 3 दिन तक आप ट्राई कर सकते हो। बट मेरा सजेशन आपको ये रहेगा कि आप होम रेमेडीज़ के साथ साथ डॉक्टर के कंसल्ट में भी रहिए। आप डॉक्टर से भी सजेशन लेते रहिए कि बच्चे के लिए आपके क्या ज़रूरी है। जो भी मेडिसिन वो आपको देते हैं वो भी आप उस बच्चे को दीजिए। साथ में आप होम रेमेडीज़ भी कर सकते हैं जो मैंने आपको शेयर की। अगर आपको मेरी रेमेडीज़ टिप्स अगर आपको पसंद आई है या इससे रिलेटेड आपको कुछ और जानना है, पूछना है, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और चीज़ें अगर आपको पसंद आई, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब की भी कीजिए, ताकि मैं आपको और चीज़ें भी अपनी शेयर कर सकूँ।